Assalamualaikum friends, welcome to my channel. Hope you're all safe and fine. So friends, आज मैं आपको अपने ब्यूटीफुल से न्यू मेंबर से मिलाना चाह रही हूँ. हमारी फैमिली में न्यू मेंबर्स आए हैं एंड दे आर कॉकटेल्स एंड दे आर सो लवली एंड दे आर सो क्यूट. ये हमारे बहुत ही प्यारे से पेट्स हैं. सो आज मैं आपसे इनको शेयर कर रही हूँ. आज मैं आपसे इनकी आफ्टर शावर की वीडियो शेयर करूँगी. आज ये नहाए हैं. सो ये बहुत ही मज़े के लग रहे हैं. सो मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ इनकी वीडियो शेयर की जाए. सो आई होप यू लव these and you love today's video because they are so cute and everybody loves parrots and everybody love it. So I hope you enjoy the video. सो फ्रेंड्स, ये फीमेल कॉकटेल है एंड इट्स सो लवली एंड सो हम्बल. एंड ये हमारे साथ बहुत ज़्यादा अटैच हो गई है. लेकिन इसका जो मेल है वो थोड़ा सा डरा सा रहता है. वो भी इतना अटैच नहीं हुआ. लेकिन ये फ़ीमेल हमारे साथ बहुत ज़्यादा अटैच हो गई है. सो आई लव दिस वन. सो ये मेरी बहुत ही फेवरेट है. आई लव इट. दे आर सो क्यूट. सो फ्रेंड्स, ये है जी हमारा मेल कॉकटेल एंड इट्स वेरी नाइस एंड ब्यूटीफुल. बट ये थोड़ा सा डरा रहता है. इट्स नॉट फील कंफर्टेबल विद अस. थोड़ा सा अभी न्यू है इसलिए, लेकिन आस्ता इंशाल्लाह हो जाएगा. सो फ्रेंड्स, ये थी हमारी छोटी सी क्यूट सी कॉकटेल्स की वीडियो. आई होप यू एंजॉय इट. सो फ्रेंड्स, सो काइंडली लाइक, शेयर, कमेंट एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माई चैनल. मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में. अल्लाह हाफिज़.